Student, today we see the next topic, that is the on-off controller. Okay, firstly we see the classification of control action modes. In classification of control action modes, there are three types, that is continuous control action mode, discontinuous control action mode, and composite control action mode. And again, continuous control action mode has a three type, that is the P, proportional, integral, and derivative control, continuous control action mode. And then discontinuous control action mode has only one type, that is the on-off control action. And composite action mode has again three types, that is proportional integral, proportional derivative, and last one, it is the proportional integral derivative composite control action mode. Okay, in today's lecture we see only the on-off control action. So see, this is the diagram for automatic electric iron. It is an example of on-off control action. In this, this is the temperature sensor. Then this, that is the heater coil. Then this one is the set point, set temperature or set point. After that, this is the real temperature measurement, which is connected to the comparator, which compare the set point, and also the switch that is connected to the our electric support. Okay, so this is the E of T will be indicated as a error signal. Okay, so see one by one in detail explanation. So this is the waveform for temperature measurement, that is the in a set point. After that, this is our time. After that, in time, this is our heater coil time, that is in on state, off state, on state. Okay, this the time will be in on state. This is the waveform for off off control action mode. Okay, this is for off and this is for on. This time only for heater coil, this waveform for only heater coil. After that we see the point wise description. The first point, it has only two fixed position, that is on off position, are commonly used two position, कॉमनली यूज द टू पोजिशन मोस्ट ऑफ द कंट्रोल सिस्टम. जो भी अपने कंट्रोल सिस्टम है, मोस्ट ऑफ द टाइम टू दो ही पोजिशन हम लोग यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर ऑन या फिर ऑफ पोजिशन, कॉमनली वही हम लोग यूज़ करते हैं. देन नेक्स्ट, इट इज़ अ सिंप्लेक्स एंड चीपेस्ट मोड ऑफ एक्शन. ये कैसी है, सिंपलेस्ट और चीपेस्ट मोड है. हेंस commonly used in industrial and domestic control system. ये कहाँ पर ज़्यादातर यूज़ करते हैं, एक तो इंडस्ट्री या फिर डोमेस्टिक कंट्रोल सिस्टम, मीन्स अपने घरों में भी यूज़ करते हैं. देन सी द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज इन दिस मोड वेन एरर सिग्नल इज जनरेट दैन सेट पॉइंट द कंट्रोलर आउटपुट इज जीरो. मीन्स अपना अगर एरर सिग्नल कहाँ से जनरेट हो रहा है, सेट पॉइंट से जनरेट हो रहा है, जो भी कंट्रोलर आउटपुट रहेगा वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा. और व्हेन एरर सिग्नल इज लेस देन द सेट पॉइंट, मीन्स एरर सिग्नल ग्रेटर देन रहा सेट पॉइंट से, तो कंट्रोलर आउटपुट जीरो रहेगा. और एरर सिग्नल क्या रहेगा, अगर लेस देन रहेगा सेट पॉइंट से, तो आउटपुट क्या रहेगा, मैक्सिमम रहेगा. ओके, so zero for when the error signal greater than set point, and maximum output will when the error signal is less than set point. Then mathematically it is given by, that is omega t, u of t is equals to 0%, that is it will indicate as a off. For E of T, that is error signal is greater than zero, then second condition it is that U of T is equals to 100%, that is indicated as a on state. For error signal it is less than zero. Okay, so see the next point. Then an iron
विच इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ ऑन ऑफ कंट्रोल एक्शन. इन दिस सिस्टम देयर आर ओनली टू स्टेजेस. अभी ये जो एग्जाम्पल है अपना ऑन ऑफ कंट्रोल एक्शन, ये एग्जाम्पल है. आयरन जो एग्जाम्पल है ऑन ऑफ कंट्रोल एक्शन का है, ये सिस्टम में क्या होता है, देयर आर ओनली टू स्टेजेस, दैट इज आइदर हीटर कॉइल टर्न और ऑफ. ओके, दो ही स्टेज रहेगी, हीटर कॉइल एक तो ऑन होगी या फिर ऑफ होगी. इन दिस रियल टाइम टेम्परेचर कंपेयर्ड विद द सेट पॉइंट, ये जो रियल टाइम टेम्परेचर है हम लोग क्या किसे कंपेयर करेंगे, सेट पॉइंट से कंपेयर करेंगे. एंड एरर सिग्नल इज जनरेटेड बाय द कंट्रोलर टू एक्टिवेट द रिले विच ऑन ऑफ द सप्लाई ऑफ द कॉइल. ओके, अभी ये जो रियल टाइम है टेम्परेचर वो किससे कंपेयर करेंगे, सेट पॉइंट जो कि मैंने डायग्राम में दिखाया था, पहले ही सेट पॉइंट कहाँ है. नेक्स्ट क्या है, जो एरर सिग्नल है वो कहाँ से जनरेट होगा, जो भी कंट्रोलर है आपका उससे जनरेट होके वो कहाँ पे भेजेगा, रिले मीन्स स्विच को भेजेगा, किसके लिए, ऑन ऑफ जो भी कॉइल है अपनी उसको ऑन और ऑफ करने के लिए वो भेजेगा. ओके, देन सी द नेक्स्ट, दैट इज द न्यूट्रल जोन. इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर द डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. द रेंज ऑफ एरर इन विच देयर इज अ नो चेंज इन द कंट्रोलर आउटपुट इज कॉल्ड एज अ न्यूट्रल जोन. न्यूट्रल जोन हम किसको बोलेंगे, अगर जहाँ पे क्या होगी, द रेंज ऑफ एरर इन विच, ऐसी रेंज ऑफ एरर की जिसमें क्या होगा, नो चेंज इन कंट्रोलर आउटपुट, जो भी कंट्रोलर का आउटपुट है उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इट इज़ अ न्यूट्रल जोन. सो ये क्या है आपका, ऑन ऑफ कंट्रोलर एक्शन विथ न्यूट्रल जोन. यहाँ पे देखो ऑन वी ज़ीरो दिया है, वी इनपुट दिया है और ये ऑफ है. अभी ये लो और हाई, और ये जो पोर्शन है आपका जहाँ पे क्या हो रहा है आपका, कोई भी आउटपुट जो है कंट्रोलर का वो चेंज नहीं हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, दैट इज़ द आवर न्यूट्रल जोन. ओके, आफ्टर दैट वी सी द एडवांटेज, ओनली टू आउटपुट स्टेट्स, सेकेंड दैट इज द सिंपल कंस्ट्रक्शन एंड लो कॉस्ट. देन डिसएडवांटेज इज दैट रिस्पॉन्स इज स्लो, देन नॉट सुटेबल फॉर द कॉम्प्लेक्स सिस्टम. अप्लीकेशन क्या है, दीज आर पॉपुलरली यूज इन अ लार्ज स्केल सिस्टम विद द स्लो प्रोसेस रेट्स. देन दीज आर यूज इन द एसी और रूम हीटिंग सिस्टम. ओके, सो दिस इज़ द डिटेल एक्सप्लेनेशन अबाउट द ऑन ऑफ कंट्रोलर. सो थैंक यू.